इस बंदे का काम बड़ा ही यूनिक है जिसे एयरक्राफ्ट मार्शलिंग कहते हैं। सब्सक्राइब करो बताता हूँ। ये रोजाना एयरपोर्ट के रनवे पर खड़ा होकर हाथों में 2 इंडिकेटर लाइट्स थामे पायलट को प्लेन पार करने के लिए गाइड करता है। और ये काम देखने में जितना आसान लग रहा है उतना आसान नहीं। प्लेन को पार करने के लिए सबसे पहले सेफ्टी व्हीकल आती है, इसके पीछे प्लेन आता है और प्लेन को येलो लाइन पर पार करने के लिए ये बंदा सिग्नल देता है। प्लेन को अगर लेफ्ट साइड ले जाना हो तो ये लेफ्ट वाले हाथ को हिलाता है और राइट लेना हो तो ये राइट वाले हाथ को हिलाता है और ऐसे प्लेन को पार कर दिया। बाय द वे कौन कौन ये जॉब करना चाहता है कमेंट में जरूर बताओ।